नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बीके मोबाइल इलेक्ट्रॉनिक्स यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों देखिए हमारे पास एक होम थिएटर आया हुआ है, इंटेक्स होम थिएटर है। और इसमें प्रॉब्लम है कि हमारे जो ट्यूटर होते हैं, ट्यूटर में आवाज़ नहीं आ रही है। और बेस हमारा पूरी तरीके से काम कर रहा है, सही कर रहा है, बेस सही काम कर रहा है दोस्तों। तो चलो देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है और क्या क्या चीज़ हमको चेक करनी है दोस्तों। देखते रहें वीडियो में। देखिए किस तरीके की आवाज़ आ रही है इसमें। सुनिए, मैं चारों साउंड चेक करूँगा, इसकी चारों जो चार स्पीकर बजते हैं इसमें, ये आवाज़ चारों में ख़राब आ रही है दोस्तों। तो इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है, आप वीडियो में बने रहें, आपको पूरी जानकारी दी जाएगी और आपको दिखाया जाएगा ये प्रॉब्लम कहाँ से आती है दोस्तों। आवाज़ पूरी तरीके से ख़राब आ रही है इसमें। तो चलिए दोस्तों, इसे खोल लेते हैं हम। चारों 6-7 पेज हैं दोस्तों इसके, मैंने को ये खोल लिए हैं और ये एक बचा है, इसे भी खोल लेते हैं हम। अगर दोस्तों ऐसी कमी आए तो आप घर पर ही सही कर सकते हो, इसमें कोई ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम नहीं होती है। ये इस तरीके से खींच के हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए इसके अंदर ये मशीनरी लगी हुई है, इसके अंदर देखिए एक ट्रांसफार्मर है और एक बोर्ड लगा हुआ है इसमें। और इस बोर्ड में 20-30 नंबर की आईसी लगी हुई है। तो सबसे पहले दोस्तों हम इसके आईसीओ को देखेंगे, इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो दोस्तों आईसी कोई फटी हुई नहीं है इसमें, और देखने में बोर्ड भी कहीं से नहीं जला है। हाँ दोस्तों, एक डाउट हमको दिख रहा है, ये रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस ये जली हुई है यहाँ पर। तो दोस्तों यहाँ पर भी चेक करेंगे हम, और लाइट में लगा के हम इस आईसीओ के टेम्परेचर को देखेंगे, टेम्परेचर कितना है, कितनी हीट हो रही है। अगर ज़्यादा हीट हो रही हो आईसी, तो ये समझ लेना वो ख़राब है। तो दोस्तों हमने इनका टेम्परेचर चेक किया तो हमारी ये दोनों आईसी ज़्यादा हीट हो रही हैं इसमें। तो दोस्तों इन्हें हम खोलेंगे। खोल के हम देखेंगे। ये देखिए हीट सिंक की मदद से मैं निकालूंगा इसे। एसएमडी मशीन है मेरे पास, और एसएमडी ये बोर्ड भी है दोस्तों। एसएमडी कंपोनेंट्स भी लगे हुए हैं इसके अंदर दोस्तों। अगर आपके पास लेटर वगैरह या कोई वैसी सौदा है, आप सोल्डर आयरन से भी निकाल सकते हो। तो मेरे पास एसएमडी मशीन है, इसलिए मैं निकाल रहा हूँ दोस्तों इन्हें। दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि ऐसी वीडियो हम इस चैनल पर लेके आते रहते हैं। और बहुत सारी रिपेयरिंग की वीडियो पड़ी है मेरे चैनल पर, और आप जाके देख सकते हो उनमें। तो दोस्तों ये देखिए मैंने ये दोनों आईसी निकाल ली हैं। हमको इनका ही फॉल्ट लग रहा है दोस्तों। सबसे पहले ये दोनों आईसीओ को हम चेंज करेंगे, और इन आईसीओ का नंबर है 2030, TDA 2030। तो दोस्तों इसी नंबर की हम यहाँ पर लगा सकते हैं दोस्तों। और आपके पास 2050 है या 2030 है, कोई भी आईसी हो, इसी नंबर की 2050 या 2030 लगा सकती है दोस्तों। देखिए नंबर भी दिखा रहा हूँ। और दोस्तों अब मैं यहाँ पर एक नई आईसी, ये 2 आईसी लिए हैं मैंने, ये नई दोस्तों, ज़्यादा महंगी भी नहीं आती हैं ये। और देखिए नंबर दिखाता हूँ मैं इसका। ये देखिए 2030 लिखा हुआ है, TDA 2030, दोनों सेम नंबर की आईसी हैं दोस्तों ये। तो चलो इसे इंस्टॉल करते हैं आईसीओ को इसमें, फिर हम दिखाएंगे दोस्तों।
करंट को साफ कर लेते हैं हम सोल्डर आयरन की मदद से। दोस्तों वीडियो ज़रूर लंबी बनेगी पर लेकिन आपको फुल टेस्टिंग के साथ दिखाया जाएगा। दोस्तों अभी तो हमने ये आईसी हीट हो रही थी ओवर, इसलिए मैंने इन्हें चेंज किया है। और भी कोई और प्रॉब्लम होगी तो दोस्तों इसमें और देखेंगे, वीडियो को छोड़ के ना जाएं और काट काट के वीडियो को ना देखें। दोस्तों पहले इसे क्लीन कर लेंगे हम बढ़िया तरीके से। कोई भी रिपेयरिंग करो किसी भी चीज़ की, पहले उसे क्लीन करो। तो दोस्तों अब इसके पेच कस लेंगे हम। ये देखिए पेच कस दिए हैं मैंने दोस्तों इसके। और अब हम इसे इसमें बैठा के चेक करेंगे हमारे आवाज़ आ रही है इन आईसीयों को चेंज करने से या नहीं आ रही। अगर नहीं आएगी तो फिर हम इसमें और कुछ ख़राबी होगी उसे भी दिखाएंगे हम आपको। तो दोस्तों बने रहें वीडियो में, टेस्टिंग आपको दिखाई जाएगी। दोस्तों ट्यूटर उठा लेता हूँ मैं इधर की साइड से। ये देखिए ये मेरा ट्यूटर रखा हुआ है, ब्लूटूथ पर कनेक्ट भी हो गया है ये होम थिएटर। और मैंने इसमें सॉन्ग चला लेता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों इसमें मैंने सॉन्ग चला दिया है और आवाज़ को फुल कर लेते हैं। और इसका बेस बजने लगा है दोस्तों, और बेस की आवाज़ पूरी फुल कर रखी है मैंने, और बेस की ज़्यादा थोड़ी मीडियम ही है। और अब देखिए हम इनको चेक करके दिखाएंगे दोस्तों कैसी आवाज़ आती है। देखते रहें वीडियो में। चारों पर कनेक्टर बच्चा सही हो चुका है, इसमें अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। वही आईसी को चेंज करके सही हो गया और वीडियो पसंद आ रही हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और ये इंटेक्स का होम थिएटर है दोस्तों, और बढ़िया क्वालिटी का होम थिएटर है दोस्तों। देखिए फुल आवाज़ कर दी है मैंने। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।